झाड़ू मारती हूँ। ऐसे मुझे नहीं मेरे सफाई कर दूँ ना डैडी डैडी ने सफाई कराई कर नहीं बेटा खलेरा मत लगा चलता सारे घर पे आने तो सामान तो गर्म हो जाए सारे सारी डस्टिंग करके ज़्यादा छोड़ के रखा मूवी देखने चल पड़ो ना तो कल परसों मम्मी चलते हैं पास हमने घर में काम किया क्यों अपने घर को क्या करना मूवी देखने निकल में उतर गया ना उतर गई आज लास्ट है वहाँ पर तभी तो निकलने में धीरे रहा तक पर वहाँ पर तो उतर ही गई है आज आज दिन है तो हम पूछ रहे थे यहाँ तो कल क्या पता